गाइस बॉडी अर्थ आना देख सकते हो आप, यहाँ से बॉडी अर्थ आ रहा था जो कि यह सिंगल वायर है जो कि बाहर निकला हुआ है। और ये देख सकते हो ये है वायर, यह बाहर निकला था जिस कारण से बॉडी अर्थ आ रहा था। तो आप क्या करेंगे, इस पेपर को निकाल लेंगे, जो पेपर ये है इस साइड निकल आएगा। अब पेपर को, इस वायर को अंदर कर लेंगे